नमस्कार। आज हम बात करेंगे एनबीएस और केवीएस में जो जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी है जेएसए की, उस पर टाइपिंग स्पीड क्या क्या है उसके बारे में बात करेंगे। ये है जेएसए लेवल 2 की जॉब है। इसमें केवीएस में टाइपिंग स्पीड आपको आनी चाहिए इंग्लिश 35 वर्ड पर मिनट। अगर आप इंग्लिश नहीं करना चाहते हैं, आप हिंदी करना चाहते हैं और लिखा मतलब या इंग्लिश करिए या हिंदी करिए। हिंदी करना चाहते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट हिंदी मंगल फॉन्ट में होनी चाहिए। वही टाइपिंग स्पीड केवीएस में इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट। अगर आप केवीएस में भी इंग्लिश नहीं करना चाहते हैं, हिंदी करना चाहते हैं तो 25 वर्ड पर मिनट। दोनों में अंतर है। इसमें 35 वर्ड पर मिनट केवीएस में मांगा है, एनबीएस में 30 वर्ड पर मिनट मांगा है। अगर आप फॉर्म भर रहे हैं दोनों की प्रेफरेंस आएगा कि आप केवीएस लेना चाहते हैं कि एनबीएस लेना चाहते हैं। अगर आपकी टाइपिंग स्पीड कम है तो आप एनबीएस चूज करिए, फिर उसके बाद केवीएस चूज करिएगा, क्योंकि इसमें 1 मिनट में आपको 35 वर्ड करना है और यही एनबीएस में 1 मिनट में आपको 30 वर्ड करना है। अगर आप हिंदी करना चाहते हैं केवीएस में तो 1 मिनट में आपको 30 वर्ड करना पड़ेगा और कि एनबीएस में हिंदी आपको 1 मिनट में आपको 25 वर्ड करना होगा। दोनों में टाइपिंग स्पीड का यही अंतर है और कुछ नहीं। अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है। नमस्कार।